सामने छोड़ो। छोड़ दूं? क्या हुआ? डर लग रहा है मुझे। भाग जाओ। छोड़ना मत। अरे यार छोड़ना। इसका एक पंख छोटा है, एक पंख बड़ा है। इधर आ जाएंगे ना, फिर जिम्मी उसको खा जाएंगी। इधर ना आए, गेट के तरफ। तो जिम्मी खा लेंगी। हाँ, जिम्मी को एक लाखों। और इधर अगर बिल्ली आई, बिल्ली भी खा जाएंगे इसे। इस कौन सी चिड़िया है ये? पता नहीं। ओए मानसू भैया बोल रहा अपने कॉलेज के ऊपर देखे थे। गूगल। हैं? गूगल में जाके। नहीं मानसू भैया घर आए थे ना मेरे, तब बोल रहे थे। मैं बोली ये वाला चिड़िया कौन सा है? तो बोले ये मेरे कॉलेज के ऊपर था। तो भैया मैं क्या बनाया, बैठने का जगह, पार्किंग करने का जगह, आने का वहाँ पुलिस बैठ खाता रे बाबा। मेरे को आउल दिख रहा है पूरा। पूरी पप्पी। आउल ऐसे ना आवाज करता क्या? मतलब कैसे डरावना है ना दिखने में, कैसे इसको तो अच्छी लग रहा है। पर ये एक जगह में रात से स्टैचू होके बैठा हुआ है। एकदम स्टैचू चुप चुप। हाँ वैसी, एकदम वैसी। पैर वैर कुछ नहीं हिलना, ये बस मुंडी हिलना चाहिए। ठीक है, नई जगह है ना। हाँ नई जगह है। ऐसे ही चिड़िया तो थे नहीं।